हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है दोस्तों। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल घंटी बजा। आज मैं दोस्तों रिम के ऊपर टायर फिटिंग करने का सही तरीका बताऊंगा कि रिम की जो तिल्लियां होती हैं, तिल्लियों को भी चेक करना होता है जिससे कि ट्यूब में पंचर ना हो सके अंदर की साइड से। दोस्तों आज मैं आपको बिल्कुल सही तरीके से रिम में, जिसे आप लंगोट कहते हैं और फीता भी कहते हैं, ये देखिए दोस्तों ये आप फीता है, ये इसमें रिम पे मैं लगा के दिखाऊंगा आपको और इसके ऊपर टायर फिटिंग करके पूरा दिखाऊंगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल घंटी को प्रेस कीजिएगा। देखिए दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ, चलिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले इसे रगड़ेंगे और गोल फीता बनाएंगे। रगड़ के इसे जोड़ेंगे। इस साइड से भी घिस लेते हैं रेकमाल से। देखिए दोस्तों, मैंने इसे घिस दिया है। इसमें सलोचन लगाएंगे। इस तरीके से आप भी लगा सकते हैं। बहुत आसानी से घर पे कर सकते हैं हर काम आप, साइकिल से रिलेटेड। देखिए दोस्तों, इसको इस तरीके से कर लीजिएगा, फैला लीजिएगा जो सलोचन लगा हुआ है। इस तरीके से लगाना है इस पेस्ट को। उसके बाद इसे सूखने देना है। फूंक मार के भी सुखा सकते हैं आप। और इसको जो है इस तरीके से सीधा करके आप इसे चिपका सकते हैं, इस तरीके से। देखिए दोस्तों, चिपकाने के बाद एक इसमें ट्यूब की बालवाड़ी लगाने के लिए एक होल करना पड़ेगा, छेद करना पड़ेगा, ठीक है। ये आप कैंची से पकड़िए, इसको ऐसे दबाइए, इसको ऐसे कर लीजिएगा, यहाँ पे कैंची से काट दीजिएगा। ये देखिए दोस्तों, अब आप इसे फिटिंग करेंगे। इसे इस तरीके से लगाना है, इस होल को इस रिम के होल में लगाना है। देखिए दोस्तों, बहुत सिंपल आसान तरीका है। उसके बाद आप इसको सीधा कर दीजिएगा। जिससे कि कोई तिल्ली या जंग का कोई टुकड़ा जो है ट्यूब को पंचर ना कर सके। ये इसलिए फीता लगाया जाता है। देखिए दोस्तों, बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट तरीका यही है। जितनी साफ़ सफाई से आप काम करेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। देखिए दोस्तों, हमारा ये पूरा फीता फिट हो गया है। देखिए बिल्कुल सही है। अब इसमें हम जो है टायर फिटिंग करके दिखाते हैं आपको। हाँ, देखिए दोस्तों, टायर लीवर से इस तरीके से चढ़ा लेंगे इसे। इसके बाद इसके अंदर ट्यूब इंस्टॉल करेंगे, ट्यूब लगाएंगे।
देखिए दोस्तों, इसमें ट्यूब जो है मैं नई यूज कर रहा हूँ क्योंकि इसकी पुरानी ट्यूब ख़राब हो चुकी थी। ये देखिए दोस्तों, और एक मेरा अनुमान है, ट्यूब आप जब भी टायर के अंदर फिट करें तो एक बार पानी में चेक जरूर करें हवा भर के, जिससे कि कोई दिक्कत ना आए कस्टमर। चलिए दोस्तों, हम इसे पानी में चेक करते हैं। दोस्तों, ट्यूब मैंने चेक कर लिया है। मैं आपको अब इस ट्यूब को रिम में टायर के अंदर फिटिंग करके दिखा रहा हूँ। ट्यूब हमारा बिल्कुल सही है। इसको इस तरीके से करना है। सबसे पहले हम बाल बाडी लगाते हैं, उसके बाद इसका ये वार्सल नट है उसे लगाना है, और ट्यूब को इधर से भी ठीक इधर से भी इस तरीके से करके फिटिंग करना है, जिससे कि ट्यूब बिल्कुल बढ़िया तरीके से फिट हो, कहीं दबे ना। देखिए दोस्तों, देखिए उसके बाद दोस्तों ये टायर लीवर से इसे फिटिंग कर देना है। ये देखिए, हल्के हल्के बहुत आराम से करना है, ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं करना। ये देखिए दोस्तों, हमारा ट्यूब टायर के अंदर फिट हो गया है, रिम के अंदर हमारा टायर फिट हो गया है, ट्यूब हमारा टायर के अंदर फिट हो गया। देखिए दोस्तों, इसको आप बाल को लगाएंगे, ये इसका ऊपर का कैप लगाएंगे, इसमें हवा भर के अब इसे टायर साइकिल में फिट कर देंगे। दोस्तों, अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल घंटी को ऑल पे सेलेक्ट कीजिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले पहुंच सके। देखिए दोस्तों, टायर हमारा पूरा तैयार है साइकिल में फिट होने के लिए। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं नई वीडियो में। ये हमारा टायर बिल्कुल फिट हो चुका है, देख लीजिए दोस्तों। ओके, धन्यवाद सर।